ऐसे बहुत सारे वर्ड्स हैं जिसको हम लोग रिपीटेडली यूज़ करते हैं, और ऐसे कुछ वर्ड्स लोगों को रूड या ऑफेंसिव भी लग सकते हैं। बहुत बार लोग ऐसे वर्ड्स इसलिए भी यूज़ करते हैं क्योंकि उनको उनका रिप्लेसमेंट पता नहीं है। तो चलिए आज मैं आपको बताऊंगी ऐसे 4 वर्ड्स जिसको आप एज अ रिप्लेसमेंट यूज़ कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, डाइट, पास्ट अवे, टॉयलेट, वॉशरूम, handicapped, physically challenged, fat, I know it sounds rude, right? Fully figured. So अगर आपके पास भी ऐसे कोई वर्ड्स हैं जो आप रिपीटेडली यूज़ करते हो और आपको जानना है कि इसका रिप्लेसमेंट क्या होगा, तो आप प्लीज़ मेरे को अपने कमेंट सेक्शन में बताइए, मैं आपको इसकी परफेक्ट रिप्लेसमेंट बताऊंगी।